2 दिन से बहुत खांसी आ रही थी, फिर मुझे मिली ये कफ कैंडी जो टेस्ट में भी बेस्ट है और सर्दियों में इसे सबको बनाना चाहिए। जिसके लिए अदरक को पील करके उसे रफली चॉप करके ग्राइंड कर लिया, गुड़ को कूट के उसे अच्छे से मेल्ट कर लिया पैन में डाल के, थोड़ा सा बटर डाल के। अब थोड़े से पानी में डाल के टेस्ट कर लो, जैसे क्रिस्पी हो जाए गैस का फ्लेम ऑफ करके नमक, काले मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डाल दो। अब मेरे पास पॉपेट मोल्ड था तो मैंने उसमें फिल कर लिया, अगर आपके पास नहीं है तो आप बटर पेपर में भी इसे अच्छे स्प्रेड कर सकते हो। इसे अपने अकॉर्डिंग शेप दे दो और बस एक एयरटाइट कंटेनर बॉक्स में बंद करके रख लो और जब भी खांसी आए इसे खा लो।